आसतु जानवे खास कर आपंकर काश तंटी आउ छाती बिंधा पाखर आरंभ कर विभिन्न कफ जातीय थंडा जातीय आप शरीर हो अति सहज गोटे मात्रा भल कर हूँ यहाँ कौन देखिपे ये हूँ पिजुली पत्र और जो काढ़ाटी मुझे प्रस्तुत कर खास आपण भिडियोटा जमा स्क्रीन नंबर शेष पर्यंत देखो आपने निहाती जानीपारे थरे सेवन कले आप वर्ष वर्ष धरी थंडा काशरू दूर रही। हाय हेलो नमस्कार मु बादल आउट एंड ब्लॉगर स्वागत चलतु आज खास करके आपण मानकु गोटे आयुर्वेदिक औषध बतेबी जोटा कि बहुत काम आपण मानक आसीबो खास करके छोटियाटे रेमेडी मु प्रस्तुत करी जहाँकि आपण माने बहुत काम आसो खास कर आपंकर छाती कफ धरुची काश होची थंडा धर धर ये बहुत दिन मेडिसिन खाइला पर भी केते काढ़ा पीला पर भी आपण मानकर बहुत दिन धरिक लगुच टाइम भल हो मात्र अल्प समय भितर भल करदेवी मुझे गोटे पत्र दुईटी तीनो पत्र जोटा कि देखा आप देखो यहाँ हूँ कौन जानते ये गोटे पिजुली पत्र ये पिजुली पत्रर दुईटी पत्र दुईटी कि तीनो पत्र आपण मैंने सेवन करने द्वारा कौन कौन पकई केमी गोटे काढ़ा प्रस्तुत कर आप सेवन कले निहत भाव आरोग्य हे तंटी गला काश प्रत्येक समस्या थंडा जनित समस्या को केमी दूर करवा चलो तुम भिडियोटा लास्ट पर्यंत देखो आप जापर मुझे बनाऊँगी आपने देखिए से प्रस्तुत करूँ सकाल थे सन्ध्या थर दी थर पिंतु निहत भल लगे चलो तुम स्टार्ट करवा आसतु स्टार्ट करवा आमर कौन कौन निहाती सामग्री दरकार मुझे कहीदे गोटे छोटियाटी गोटे पात्र नहीं जो कि आम पानी की गरम करवा निहत भाव में बेसी नुहे आदर आमर दुईटी पत्र को देखिए आम भल भाव दुईटी पत्र को बेसी नुहे अल्प दुईटी पत्र को आम यूज करवा ए पत्र दुईटी को आम भल भाव धोईदे देखिए ये पकई रखीदेली सहित मेन जिन कौन कौन रखी देखिपुर आदि हूँ हूँ गुजराती लवंग आ जोटा कि आम सहित गोलमरीच भी अच्छी ताते खंडे अदा आपण मैंने चाहिए भी ये जो छोट छोट गोलमरीच को न दे पारे कहीं यहाँ दबा द्वारा भल टे लगे कि दुईटा दबा दरकार गुजराती लवंग अदा तीन दरकार साथ गोलमरीच मुझे ऐड कर आप चाहिए ऐड करेंगे आप चाहिए ऐड न करें आम प्रथम कौन करा आम यहाँ आम बसैवा पानी बसवा पूर्व चलते यहाँ आम छेचिदेवा बेसी नुहे आपण मैंने देखिपी एम करके छेचिदेवा पेस्ट हेनी जस्ट खाली ये करने एमती ए देखिले मुझे छेचिदेली बेसी छेचबनी पेस्ट करी जस्ट खाली आपने अल्प टे ये आम एमती खदखदरा कर छेचिला भाई करके आम रखीदे ए चलतु ये पात्र में आम यहाँ पानी देके प्रथम बॉयल करदे मु बसई देती गैस रे आम कौन करा पानी देदेवा तादे देखिपी आम एति पानी देदेवा अल्प पानी देवे आप जी सेवन करेंगे जी कॉफी कि चा कप पात्र जी पीवा कथा आपको एति बसईदेवे किसी समय पर्यटन फुटे आम छाड़ीदे देखिपे फुटीगला आम जो रखी छेचिकी अदा गोलमरीच गुजराती जो रखी आम ये देदेवा देखिपे दवा द्वारा टी गैस को हाई करवा भल अनुसार गोटे मिनिट को फुटे छाड़देवा बेसी नुहे गोटे 2 मिनिट फुटे छाड़देवा अलरेडी पत्रटा हो गलानी यहाँ अलरेडी भल भाव जमी आमर कॉफी हुए कि काढ़ा काढ़ा टाइप यहाँ होता पूरा फुटे आम छाड़देवा किस समय आगे 2 मिनिट छाड़देवा 2 मिनिट छाड़ा पानीटा मरीज जी आप माने अल्प पानी देते गोटे ग्लास रू अध ग्लास करदे पानीटा को ये करके चलते यहाँ हो सारापर मुझे देखिए एबे आमर प्रस्तुत हो जाए जो काढ़ाटा मुझे आप देखिपे पानी भी तार ये चलते आम बंद करके आम नहीं जावा से आमर देखिपी काढ़ाटा रेडी अलरेडी आम देखिए थंडा थंडा है गरम तो अच्छी यहाँ एवं कौन करें आप मैंने आम गोटे पात्र को आम खाली करदे देखिए गोटे गोटे काच ग्लास रखी आम काच ग्लास साहय छाणीदेवा आम एबे तार यहाँ गाड़ी रखीदेव आम साइड ए आप देखिपे गोटे काच ग्लास साइज आम काढ़ीदे आप गोटे कथा भावुवे कब आम चीनी यूज करें कि ना आदि आपने चाहिए यही टाइम आप पकेबेनि यही टाइम आपने पानी दिए कौन करें ना आपने गोटे जिन पकईपारे मऊ पकई पी पारे ना बाकी रखी गुड़ जो डब्बा गुड़ हो डब्बा गुड़ देखिए आम अल्प टे डब्बा गुड़ डब्बा गुड़ चाहिए भी आपड़ी खाती से हिसाब से डब्बा गुड़ा मिसेदेवे देखिपी भल भाव मिश्रण करदे देखिए टे उषुम उषुम करके आम यहाँ को होगला आम ये पीवा एवं चलतु आमर अलरेडी कम्प्लीट होगला टे थंडा करने छाड़देवा मुझे पी देखी गोटे टेस्ट आपने जानीपर
ଏବେ ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ମୁଁ ନେଇଛି ଖାସ୍ କରିକି ଯୋଉଟା କହିଲି ଯୋଉଟା ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିଦେଲି ଆଉ ଏଇ ଯୋଉ କାଢ଼ାଟି ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବନେଇକି ଦେଖାଉଛି जो देखी खास कर आप थे पीक देखो बहुत टेस्टी लगे खास कर आप मास मास वर्ष वर्ष धरी काश भल होनी निहत भाव में आपंकर भल हो आशा करमी कौन लगे भिडियोटा निहत भाव मतामत जब भिडियोटा भल लगे निहत लाइक शेयर सब्सक्राइब करने भूलें रही नमस्कार मु बादल पुणी देखा गोटे सुंदर भिडियो पूर्व गोटे चा गोटे पी दी चा में जोटा आम काढ़ाटा करते खास कर जोटा पिजुली पत्र काश फाश नापी जोटा कि मुझे बनई मुझे पी देखे बहुत बढ़िया लगुच देखिले किसी पीदेली निहत भाव में आपण कमेंट को अपेक्षा कली ये नून वीडियो देखा मो चैनल जब नुआ चैनल को सब्सक्राइब करूँ रही बाय बाय पुणी देखा गोटे सुंदर वीडियो खास ये वीडियो नहीं देखिए देखिए रही बाय बाय कमेंट जनइबे निहत भाव आप देखुं।